मैंने आज सर से टकला बोल दिया तो सर ने मुझे थप्पड़ मार दिया, और सर यही रास्ते से घर जाते हैं तो मैं भी आज सर को थप्पड़ मारूंगा। आइए देखते हैं। यही गाड़ी सर की है जिसका आज मैं पापड़ बनाऊंगा, लेकिन उसे देखने से पहले। बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। बेटे, जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो।